हेलो एवरीवन। तो आज मैं इस ड्रोन की अनबॉक्सिंग करूंगा। ये ड्रोन है फोल्डेबल ड्रोन जो फोल्ड होता है। E88 मॉडल E88 है। ये प्राइजेबल भी है अगर फर्स्ट टाइम ड्रोन को फ्लाई करना चाहते हो विद कैमरा। और इसमें डुअल कैमरा है। एक बार दिखाई देते हैं अनबॉक्स। इसका अनबॉक्स करते हैं हम। ये आप देख सकते हैं, ये शोल्डर केस में आता है। पूरा केस है, आप कहीं भी लेके से जा सकते हैं। पूरा एकदम बढ़िया होता है। ये खोल के दिखा देते हैं। ये मतलब ये इतना, पहले तो इसका रिमोट टाइप एंटीनास है इसमें। ये बटन है स्पीड के, ये वाला बटन है कैमरा का। मतलब अगर आपको फोटो लेनी है, ऊपर नीचे साइड ये ऑन ऑफ, ये भी ड्रोन को ऊपर नीचे करने का ही है। और ये इसको नीचे से ऐसे स्लाइड है, इसको हम ऐसे खोल देंगे। इधर लगता है फोन क्योंकि ये है कैमरे वाला। अब आपको मैं ड्रोन भी दिखा देता हूँ। या आपको मैं ड्रोन दिखा देता हूँ। ड्रोन ऐसा आ जाता है ये कि पूरा हम इसको फोल्डेबल है तो फोल्ड होके आता है, हम इसको पूरा खोल देते हैं। ये ऑन का बटन है, ये जो आप देख रहे हैं डुअल कैमरा है। आप देखिए, आप ये देख सकते हैं, ये वाला नीचे है, ये ऊपर है। ठीक है। और इसकी रिकॉर्डिंग जो होगी वो मैंने आपको जो स्लाइड दिखाई थी, इसमें फोन कैमरा इसकी ऐप है, उससे कनेक्ट करके हम देख सकते हैं। और फिर ये इसका एक ड्रोन है और ये रिमोट है। फिर ये इतना से इसका ड्राइवर, कुछ हमें जैसे कुछ भी हमें इसका खोलना है करना है, इसके स्क्रू को निकालना है, ये इसका स्क्रू ड्राइवर आता है। देख सकते हैं छोटा सा ही है। और इसका केस देखो, ये हार्ड है और इधर पूरा नेट है इन चीजों के लिए, जहाँ पे पूरे जिप वाले पाउच में इसके चीज आ जाती है, जैसे कि मोर और सारे पंख जो है ये, और बैट और ये चार्जर आता है। और एक और चीज है, मैं आपको पूरा खोल के दिखा देता हूँ। ये और चीज है कि ऐसे चारों इधर लगा देनी है और उसके बाद ये पूरा टक्कर नहीं होगी। और ये मैनुअल, पूरी पूरी मैनुअल है। और इस वाली चीज में पूरा लिखा हुआ है कि ऐप को कैसे कंट्रोल करना है, एक इंग्लिश में एक चाइनीज में। और इस क्यूआर कोड को स्कैन करते ही हमें ऐप पता लग जाएगी उसी ऐप पे। लेकिन इसका तो इतना इस्तेमाल करना नहीं होता। जिसको नहीं आता वो देख सकते हैं। और हम नेक्स्ट पार्ट में इसको पूरा हम फ्लाई करेंगे और इसकी साइड टेस्टिंग करेंगे कि वीडियो क्वालिटी कैसी है इस ड्रोन की। वैसे है तो ये बहुत ही सस्ता, वरना तो बहुत महंगे आते हैं। वो 50 लाख बहुत सारे महंगे आते हैं ना डीजे के। वो तो उनकी तो बहुत ही अच्छी होती है कैमरा क्वालिटी। ये चीपेस्ट कैमरे वाला ड्रोन है, इसलिए इसकी एक बार में कैमरा क्वालिटी देखेंगे। और ये अगर हवा चल रही होगी तो एक, वैसे है तो बहुत लाइट वेट है। हम इसका पूरा नेक्स्ट पार्ट में पूरी टेस्टिंग करेंगे, पूरा ड्रोन फ्लाई करेंगे। तो तब तक के लिए बाय।